सच साहिब भाग नंबर 5। अभी सर्दी खांसी ब्रोंकाइटिस टॉन्सिल कफ निमोनिया जो भी सर्दी के मरीज है, चाहे बच्चे हो पुरुष हो महिला हो या कम उम्र के हो, उन सब के लिए हमें आज 5 नंबर के भाग में ये देखना है कि हमें क्या खाना चाहिए। जैसे डॉक्टर लोग बोलते हैं भाई ये खाइए वो खाइए, और कुछ डॉक्टर लोग बताते भी नहीं है, तो आप अपने हिसाब से भोजन में ये चीज़ें ले सकते हो। जैसे विटामिन ए वो जिस जिस चीज़ों में मिलता है शुद्ध शाकाहार के अंदर, वो चीज़ें आप ले सकते हो। जिसमें विटामिन ए ज़्यादा मिलता हो वो चीज़ें आप खा सकते हो, सिर्फ शुद्ध शाकाहारी। उसके अंदर में ओमेगा 3 ये जिस जिस चीज़ों में मिलता है वो आप शुद्ध शाकाहारी चीज़ से ले सकते हो। इसमें कोई भी नॉनवेज मांसाहार नहीं करना है, शराब अल्कोहल नहीं पीना है, आइसक्रीम कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह नहीं पीना है आपको। आप बोलोगे कि किसी वीडियो में बताते हो किसी वीडियो में नहीं बताते, तो ये आपने समझ जाना, जब हम वो बात का उल्लेख नहीं कर रहे तो वो चीज़ आपको नहीं लेना है। जो चीज़ बता रहे वही चीज़ आपको लेना है। आगे आपकी मर्ज़ी, पैसा आपका है, शरीर आपका है। आपको स्वस्थ रखना है तो रखिए, नहीं रखना है तो बीमार कर रखिए। जैसे आपके शरीर के साथ में करोगे वैसा शरीर आपको उसका लाभ देगा। भोजन के अंदर आपको दिन में तो सेंधव नमक खाना है, दोपहर में सफ़ेद नमक थोड़ी मात्रा में खाना है, और रात में भोजन के अंदर काला नमक यूज करना है। भोजन के अंदर कोई सब्जी में नमक कम हो जाता है तो आपको ऊपर से नमक लेना हो तो सिर्फ काला नमक या सिंधव नमक डाल सकते हो, सफ़ेद नमक नहीं लेना है आपको। अचार पापड़ नमकीन के पैकेट, तली हुई चीज़ें, चॉकलेट, चाइनीज पदार्थ, जंक फूड, आलू यानी तली हुई चीज़ें नहीं खानी है आपको। विटामिन सी जिस फलों में सब्जी से मिलता हो वो यूज कर सकते हो आप। सुबह खाली पेट 1 गिलास गुनगुना पानी घुट-घुट करके पिए। 8 से 10 बादाम और उसके साथ में 4 से 6 अखरोट रोज़ रात में पानी में भिजा देवे, और सवेरे मुंह धोने के बाद में जब आप गुनगुना पानी पीते हो उस टाइम को इन चीज़ों को छिल के इनको भी चबा चबा कर उसके ऊपर घुट घुट करके पानी पीजिए। उसके बाद में आता है हम चाय पीते हैं। चाय पीना है तो गुड़ की चाय पीना है आपको। उसके अंदर आप सूंठ अदरक को बारीक करके डाल सकते हो, गवती चाय लेमन ग्रास यूज कर सकते हो। उसके अंदर काली मिरी पाउडर भी डाल सकते हो, दालचीनी डालिए, उसमें इलायची डालिए, जो भी आपके सहूलियत के हिसाब से उपलब्ध हो वो डाल के आप ले सकते हैं। ये नहीं कि हमें यही चीज़ चाहिए कि यही चीज़ होना, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी आपके आसपास में मिल जाए आप उसको यूज कर सकते हो। ये आयुर्वेदिक की भाषा में सरल और सर्वोत्तम इलाज है। विश्वास रखना चाहिए, विश्वास रखोगे तो हर चीज़ में आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। नाश्ते में आप पनीर की खा सकते हो भूनकर, या उसको कच्चा या उसको सिजा के, जैसा आपको अच्छे लगे वैसा। आपके स्वादानुसार उसमें नमक मिर्ची डालिए, काला नमक सेंधव नमक डालिए, मिर्ची डालना है तो काली मिर्ची डालिए, लाल मिर्ची का कम से कम प्रयोग कीजिए। आप जितना काली मिर्ची का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग कर सकते हैं इस बीमारी में कीजिए, क्योंकि हमारे शरीर में जो पानी है, जो ठंड है, उसको हमारे शरीर में हीट देने का काम करती है काली मिर्ची, अदरक और लेमन ग्रास
ऐसी बहुत सी चीज़ें जो शरीर में गर्माई का काम करती है, लेकिन ये इतनी भी नहीं लेना है। अगर आप इसको ज़्यादा मात्रा में लेते हो तो आपको पाइल्स, बवासीर, बगंदर, फिशर की तकलीफ़ हो सकती है। इसके लिए हम जिस प्रमाण में आपको बताते हैं उसी प्रमाण में आपको लेना है। आती करोगे तो वहाँ पे तकलीफ़ होगी, और लिमिट में रखोगे, जितना कम प्रयोग करोगे उतना अच्छा आपको लाभ मिलते रहेगा। हरी मूंग की दाल आती है, उसको पिसा लीजिए और उसके चिल्ले बना के आप वो खा सकते हो। उसमें आप बोलोगे कि तेल छोड़ना पड़ता है, तो तेल कितना डालना है उसमें आपको 2-3 चम्मच तेल लेना है और 5-6 चम्मच 10 चम्मच उसमें पानी डालना है। दोनों को मिक्स करके उसके ऊपर तवे पर फ्राई में डालना है। उसकी वजह से तेल कम लगेगा और सिकाई अच्छी होंगी उसकी वाली। और जैसे आपको सिकाई कड़क लगती है तो कड़क करके खाइए, नरम लगती है तो नरम करके खाइए, और उसके साथ में हरी चटनी खाइए। उसके बाद में कोई लोगों को आदत होती है कि 10 बजे फिर नाश्ता करने की। तो जो लोग 10 बजे नाश्ता करते हैं, ये नाश्ता तो सुबह 7 बजे वालों का था। जो लोग 5 बजे 6 बजे उठते उनके लिए बादाम और अखरोट का था। उसके बाद में जो 5-6 बजे उठ के पानी भी नहीं पीते उनको बादाम अखरोट खाना है। और जो लेट उठते हैं उनको उनके हिसाब से दिनचर्या नोटबुक बनानी है उन्होंने। उसके बाद में नाश्ते में हो गया ये हरी चटनी और हरी दाल का चिल्ला। उसके बाद में फिर मध्यम का आहार होता है 10-11 बजे का। वो टाइम को आपको एक सेब खाना है और सलाद खाना है। जितना आपका वज़न है उसके 5 गुना सलाद खाना है। और उसके बाद में आपको भूख लगती है तो फिर दोपहर में रोटी खानी है, मिक्स आटे की रोटी खानी है। ब्राउन चावल खा सकते हो, लौकी की सब्ज़ी खाएं। और उसके बाद में जो मराठी में डांगर बोलते हैं उसको, हिंदी के अंदर गंगा फल बोलते हैं, और अपनी अपनी भाषा में अलग अलग नाम होते हैं उसके लिए। वो चीज़ आप खा सकते हो उसकी सब्ज़ी बना के। चावल में ब्राउन चावल ले सकते हो, और आखिरी में तो एक गिलास मट्ठा पी सकते हो। और शाम को है तो गुड़ के पाउडर की चाय बना के पिए। और उसके साथ में आपको खाना है कुछ तो भुने हुए मखाने खाए, काले चने खाए, भुने सिंगाने, काले मनुक का मिक्स करके खाए। रात के भोजन में वेजिटेबल सूप लें, मिक्स वेज पराठा खाए, पनीर की सब्ज़ी खाए, सलाद लें रात में, और सोते वक्त हल्दी का दूध पिए और ऊपर से गुड़ खाएँ। सच साहिब, जिसको दवाई मंगानी हो वो ऑनलाइन पेमेंट करे या कैश पेमेंट करे, कुरियर खर्चा दे, आपको पोस्ट से दवा भेजी जाएंगी दवा बनने के बाद में। सच साहिब, पहले व्हाट्सएप के ऊपर सारी जानकारी देवे